तो नागौर जिले के नावा उपखंड का भूणी गांव एक ऐसा गांव है जहां कई परिवार मूर्ति कला से जुड़े हुए हैं, लेकिन इन परिवारों के सामने कई ऐसी समस्याएं हैं जिनका समाधान हो जाए तो ये मूर्तिकार अपनी कला का लोहा दुनिया भर में मनवा सकते हैं। रिपोर्ट देखिए। राजस्थान की मूर्ति कला की पहचान यहाँ के दस्तकारों की बेजोड़ कारीगरी की बदौलत दुनिया भर में अपनी अलग पहचान रखती है। यहाँ के मूर्तिकार अपनी कला के जरिए बेजुबान पत्थर में भी जान फूंक देते हैं। कहते हैं कुदरत की खूबसूरती के बाद अगर जमीन पर खूबसूरती देखनी हो तो नागौर के भूणी गांव के इन कारीगरों से मिलिए, जिनकी नक्काशियां मानो बोलती सी हैं। यहाँ की बेजोड़ मूर्ति कला का कोई सानी नहीं है। पत्थर के ये बुत इंसानी वजूद को अपने अंदर समेटे हुए हैं। जिस विधि और विधान से कुदरत ने हमें बनाया, लेकिन अपनी हालत पर तरस खाकर ये कारीगर उसी कुदरत का बुत बनाकर पेट पालने की कोशिश में लगे हैं। इन मूर्तिकारों का दर्द सुनकर बुत भी रो उठते हैं। यहाँ की मूर्ति कला की अलग पहचान आज तक नहीं बन पाई है, क्योंकि इस गांव तक आने वाला कोई भी रास्ता चलने लायक भी नहीं है। यहाँ 3 दर्जन से ज्यादा ऐसे कारखाने हैं जहाँ तकरीबन 150 से 200 मजदूर प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से इस उद्योग से जुड़े हुए हैं, लेकिन इन लोगों की सीधे सीधे कोई पहचान नहीं है, बल्कि मकराना और किशनगढ़ जैसे क्षेत्रों के दलालों के जरिए ही ऑर्डर यहाँ पर आते हैं। यहाँ 100-150 आदमी काम करते हैं, 30-40 कारखाने हैं और सब मजदूरी करते हैं। लाइट की व्यवस्था नहीं है, यहाँ पूरी व्यवस्था नहीं है। लाइट कभी आती है कभी चली जाती है, पता नहीं चलता कब आएगी कब जाएगी। और रोड की सबसे ज़्यादा समस्या है। यहाँ किसी पत्थर की लग जाए तो न हॉस्पिटल की सुविधा न डॉक्टर है, कुचामण जाना पड़ता है, तब तक तो क्या पता क्या हो जाता है। सब समस्याओं में तो ऐसा है कि वर्तमान स्थिति को देखते हुए अभी भी ये गांव काफ़ी पिछड़ा हुआ है और यहाँ पे गवर्नमेंट की कोई योजनाएं भी नहीं पहुँच पाती है, जिससे क्या है कि जो कारीगर लॉबी है ये आधुनिक नए नवाचार नहीं कर पा रही है। और यहाँ पे परिवहन का भी बहुत प्रॉब्लम रहता है, जिससे क्या है कि हेवी वेट मूर्तियाँ होती है जो आने जाने में काफ़ी समस्या होती है और ये मुख्य धारा से नहीं जुड़ पा रहा है ये काम कुल मिला के बात। स्थानीय लोगों और मूर्तिकारों का कहना है कि चुनाव के वक्त नेता आते हैं, हर बार वादा करके लौट जाते हैं और फिर पलट कर कभी गांव का रुख ही नहीं करते। अधिकारी भी इन गांव में आने से कतराते हैं। जी साहब, समस्याएं तो बहुत है यहाँ। मैं पिछले 29-30 साल से यहाँ काम कर रहा हूँ और बहुत सारे भाई लोग कर रहे हैं। हम कम से कम 100-150-200 आदमी यहाँ मूर्ति का काम कर रहे हैं। हमारे पूर्वज भी ये मूर्ति का काम करते थे, लेकिन वो देसी पत्थर की मूर्ति बनाते थे हमारे पहाड़ की। वो चलन ख़त्म हो गया तो फिर ये मकराना मार्बल की बनाने लग गए। लेकिन ये हम एक गांव के क्षेत्र में आने के कारण न तो हमारे यहाँ रोड की सुविधा है, न लाइट टाइम पर आती है। यहाँ के कारीगरों द्वारा देश विदेश में इतनी अच्छी अच्छी मूर्तियाँ बनाई हुई है जो भूणी के नाम से नहीं किसी और नाम से फेमस हो रही है। कारण यह है कि यहाँ के लोगों की पहचान सीधी संपर्क नहीं हो पा रहा है। अगर सरकार और प्रशासन इन दस्तकारों को पूरी सुविधाएं मुहैया करवाए तो भूणी गांव की अपनी अलग पहचान कायम हो सकती है, लेकिन जिम्मेदारों की अनदेखी की वजह से ये गांव अपनी पहचान का मोहताज है। हनुमान तंवर, जी मीडिया, नागौर।